बोलो हेलो फ्रेंड्स। फ्रेंड्स ये मेरी वॉशिंग मशीन है, मेरी वॉशिंग मशीन है पापा ने दिलाई है और दिला दिया और अमेज़न से दिलाई है। पापा अमेज़न किया है डिलीट पापा ने दिलाया को ठीक है। बोलो पापा ने दिलाया। ओपन इसमें से बोलो सर्फ डालते हैं, सर्फ डालिया और यहाँ से बबल निकल जाता है, वाटर निकल जाता है वाटर निकल जाते हैं और ये इस ग्लास के अंदर से बोलो वाटर का वॉशिंग मशीन के अंदर का सब कुछ दिखता है। ओके ओके अभी वॉट करूँगा। बोलो अभी आपको और बताता हूँ। और बताऊँ तो बोलो अभी कपड़े डाल के दिखाता हूँ। कपड़े डाल के दिखाऊंगा। कपड़े डाल के दिखाऊंगा। देखो अभी डालेगा। बोलो अभी डालूंगा। आराम से बोलो अभी डालूंगा। चुपचाप बोलो अभी डालूंगा। अभी डालूंगा। देखो गाइस कैसे डाल रहा हूँ मैं। देखो बोलो कपड़े डाल दिए। कपड़े डाल लिए। अब दूसरा दूध कपड़े डालूंगा। बोलो और न्यू कपड़े डालूंगा। और कपड़े डालूंगा। क्या इसको बंद करेगा। ऐसे बनाएगा। ओके ऐसे मुझे लगी तो नहीं। ऐसे करेगा। वो मुझे लगा एकदम से डोर ओपन हुआ ना। थैंक यू फ्रेंड्स। बोलो मेरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू। थैंक यू वीडियो अभी बना दिया। बोलो न्यू वीडियो बनाया है ये मैंने वीडियो बनाई है अभी बना। बोलो शेयर करना, शेयर कर दो और लाइक करना, सब्सक्राइब करना। जाओ बोलो बेल आइकन दबाना प्लीज। ओके गाइस। ओके अब आप बोलो बनाएगा। ओके ऑन करना। बोलो राउंड राउंड घूम रहा है। मैं कपड़े छूट जाएगा। फिर हम कहाँ डालेंगे? निकाल के दिखाओ, निकाल के कपड़े कहाँ डालोगे? ये भी ठीक है। ये है स्कीप। ये स्कीप के ऊपर कपड़े डालो निकाल के। स्टॉप कर दो वॉशिंग मशीन। अच्छा कोई बात नहीं बोलो शोर नहीं मचाना शांत। मचाना और भूल गया। ये भी है। ले लो। बोलो बेल आइकन दबाना, बेल आइकन। बेल दबा दो, बेल और सब्सक्राइब करो। गाइस बेल आइकन दबा दो, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन में दबाना और ओके ज्यादा शेयर करना, 10 लोग शेयर करना दबाएगा। ओके देखो छोटा बच्चा दौड़ के हम मारते हैं। हेलो पापा। What are you doing पापा? पापा डोर बंद करेगा। देन ये वीडियो खत्म हो गई तो बाय बाय फ्रेंड्स। बाय बाय कर दो फ्रेंड्स। वीडियो बनाएगा। ओके बाय। बस बस मैं क्या गया। अरे बंद करने दो। बंद नहीं करना। इतना शाउट मत करो। फ्रेंड्स बोलेंगे हाय हाय तो बड़ा शोर मचाता है बच्चा। हेलो क्या है? क्या बोला? बोलो मजा आ रहा है फ्रेंड्स देखते। फ्रेंड्स देख के मजा आई। फ्रेंड्स देख के मजा आ रहा है। वीडियो बनाएगा। बोलो फ्रेंड्स। बोल दो कि बाय। अपना दिन ध्यान रखना, ध्यान से रहना। अपना दिन का ध्यान रखना। कहता अपना दिन का ध्यान रखना।
हाँ जी बोलो अभी बातें करनी है फ्रेंड से। फ्रेंड से बातें करना है। अच्छा फ्रेंड से बातें करनी है। क्या चेक करूँगा खड़ा पूरा दिखाओ पूरा। पैंट भी दिखा और कुछ बेचारी की पैंट आप सोप डालो थोड़ा सा। डाल लिया मटर भी नहीं बना ओके अब कपड़े निकालेगा। अब कपड़े निकाल के ड्राई हो गए, अब सुखाएगा धान। अब सन की लाइट में सुखाएगा। अभी केक बना दिया। स्कीप के ऊपर डालो, रस्सी के ऊपर डालो, रस्सी के। केक बनाया। केक नहीं बनाया, इसका बन गया। कपड़े खराब हो गए, खराब। अभी ना अच्छे से प्लेन करके उसके ऊपर डाल दो स्कीप के। चलो डाल दो, दीदी डाल दो। ओके देखो हम इनको प्लेन कर रहे हैं क्योंकि गंदे हो गए कपड़े। बोलो प्लेन कर रहे हैं, प्लेन। पीछे होना यार। हाँ बेटा दो। ये मैं हूँ और मैं दोस्त है और ये भाई हो मेरे पापा है। ये वीडियो में अपलोड होनी है। और इस कीप के ऊपर कपड़े लिखाएगा। हाँ जी अभी मैंने कर लॉलीपॉप 1 लिखाएगा। मारना है गिरना नहीं यार, गिरना नहीं। चल रहा है मेरे पहुंच गई। ये हमारा घर है और पारो